ਇਹ ਮੇਰੇ ਕਿਚਨ ਦੇ ਸਾਰੇ ਬਰਤਨ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੀ ਅੰਤਰ ਆ। ਐਲੂਮੀਨੀਅਮ ਦਾ ਕੁੱਕਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਇਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਗਨੋਰ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੇਰੀ ਮੈਰਿਜ ਦਾ ਮੇਰੇ ਦਾਏ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਆ ਰਹੀ ਹੈਂਡਬੈਗ ਦੇ ਲੂਪ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਇਹ ਹੈਗਾ ਸਟੀਲ ਦਾ, ਉਹੀ ਕੜਾਈ ਜੀ ਆਪਾਂ ਕਹਾਣੀ ਛਿੜਕਿਆ ਸੀ। ਇਸ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੋ ਆ, ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਛੋਟੀ ਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਕੱਪ ਸਬਜ਼ੀ ਬਣਾਉਣੀ ਆ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਨੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਬਜ਼ੀ ਜਲੂਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਥੱਲਾ ਉਹ ਡਬਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਦੋ ਪੂਰਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਇਹ ਵੀ ਮਹਿੰਗੀ ਸਸਤੀ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲਾਉਣੇ ਆ। ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਜੂਸੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਸਿਰਫ 100-150 ਰੁਪਏ ਦਾ ਫਰਕ ਪਊਗਾ, ਪਰ 100-150 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੁਕਸਾਨ ਬਹੁਤ ਹੋ ਜੂਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕੜਾਈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੱਟਣੀ ਪਊਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਬਜ਼ੀ ਜਲਣ ਲੱਗ ਜੂਗੀ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਹਦਾ ਇਹ ਅੰਤਰ ਆ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਮੀਡੀਅਮ ਗੈਸ ਤੇ ਬਣਾਉਣਾ ਆਪਾਂ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਾਈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁੱਕਰ ਟੋਪ ਤੇ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਇਸੇ ਦੀ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਗੈਸ ਤੇ ਕੰਮ ਘੱਟ ਕਰਨੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਬਰਤਨ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਇਹਦੇ ਵਾਲੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੀ ਲਿਆਉਂਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਚਾਹ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਸਟੀਲ ਦੇ ਟੋਪੀ ਵਿੱਚ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਵੀ ਮੇਰਾ ਦੂਸਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਾ ਪਤਲਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਦੁੱਧ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸਟੀਲ ਦਾ ਲਿਆ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਮੈਂ, ਇਹ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਐਲੂਮੀਨੀਅਮ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵਾਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਵਿੱਚ ਘੁਲਦਾ, ਘੁਲਣ ਕਰਕੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦਾ, ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਕੈਂਸਰ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਵੀਕਨੈਸ ਕਰਦਾ, ਵੀਕਨੈਸ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਕਿੰਨਾ ਟੁੱਟਦਾ, ਲੱਤਾਂ ਪੈਰਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਦੁਖਦੀਆਂ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਬਰਤਨਾਂ ਕਰਕੇ ਆ। ਹਾਂ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਇੱਕੇਦਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਬਰਤਨ ਲਿਆ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਤਾਂ ਇੱਕੇਦਮ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਣੇ ਵੀ ਔਖੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਤੇ ਇੱਕੇਦਮ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਪੰਡ ਰਵਈਆਂ ਦੀ ਲਾਉਣੀ ਵੀ ਔਖੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਇੱਕ ਨੋਰਮਲ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਸਤੇ। ਜਿਹੜੇ ਸਰਦੇ ਵਰਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਕਾਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ, ਉਹ ਤਾਂ 3500-3600 ਦੀ ਕੜਾਈ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ। ਇੱਕ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਪਿੰਡ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੀ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਪਦੇ ਬਰਤਨ ਦਿਖਾਏ ਸੀ ਸਟੀਲ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਆ ਸਾਰੇ, ਵੀ 3500 ਦੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕੜਾਈ ਸੀ। ਫਰਕ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ, ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਜਰੂਰ ਨਾਮ ਸੀ, ਕੰਪਨੀ ਕਰਕੇ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਆ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਵਧੀਆ ਢੱਕਣ ਸੀਗਾ ਕੱਚ ਦਾ, ਉਹ ਮੇਥੋਂ ਕੱਲ ਰਾਤ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਪਰ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਹਲਕਾ ਕਰਕੇ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲਾਂ ਛੋਟਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰ ਉਹ ਡਿੱਗ ਵੀ ਪਿਆ, ਉਹ ਟੁੱਟਿਆ ਨੀ, ਉਹ ਪਤਾ ਨੀ ਕਿਹੜੀ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ, ਚਾਹੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਚਾਹੇ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਹੋਣਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ। ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਸਟੀਲ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਆਊਂਗੀ, ਹੁਣ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਨੀ ਆਉਂਦੀ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਘੁਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਚੀਜ਼, ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰਿਓ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਾਣੀ ਵਾਲਿਓ, ਸਟੀਲ ਦੇ ਬਰਤਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੇ ਐਲੂਮੀਨੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 10 ਮਿੰਟ ਵਾਸਤੇ ਠੰਡਾ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖੋ, ਤੇ ਦੋਹਾਂ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਤਰ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਕੀ ਅੰਤਰ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਚੈੱਕ ਕਰਨੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸਿਹਤ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹੜਾ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਗਲਤ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਜੋ 1500-1600 ਰੁਪਇਆ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦਾ ਦੇ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ 200 ਤੋਂ ਘੱਟ 250 ਤੋਂ ਘੱਟ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਫੀਸ ਨੀ ਜੀ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਬਰਤਨ ਹੀ ਸਾਰੇ ਚੀਜ਼ ਕਰ ਦਈਏ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ, ਇੱਕਦਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਵੀ ਹੁੰਦੇ, ਪਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਫਰਕ ਪਊਗਾ। ਹਾਂ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਲੂਮੀਨੀਅਮ ਦੇ ਬਰਤਨਾਂ ਵਿੱਚ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਮਜਬੂਰੀ ਆ, ਘਰ ਦੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਗਰੀਬੀ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਇੱਕਦਮ ਬਰਤਨ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦੇ ਜਾਂਦੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਸਟੀਲ ਦੇ ਭਾਂਡੇ ਵਿੱਚ ਕੱਢ ਦਿਓ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਨਾ ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਬਾਲੇ ਦੌਰਾਨ ਚ ਬਰਨਗਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਘੁਲਣ ਵਾਲਾ ਸੀ ਘੁਲ ਗਿਆ ਵਿੱਚ ਰਲ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਖਾਣੇ ਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਪਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਾ ਨਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਘੁਲੇ। ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਚਿਕਰ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਨਮਕ ਆ ਜਿਹੜਾ, ਨਮਕ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਨੂੰ ਵੱਢਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਸਾਰਾ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਥਰੀ ਵੀ ਬਣ ਰਹੀ ਆ, ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੇ ਵੀ ਫੇਲ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਕੈਂਸਰ ਵੀ ਬਣ ਰਿਹਾ। ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਨੇ ਇੱਥੋਂ ਇੰਨੇ ਸਟੇਜ ਤੱਕ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਆ ਕੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਆ, ਸਿਰਫ ਇਹ ਆਪਣੀਆਂ ਅਣਗਹਿਲੀਆਂ ਕਰਕੇ। ਇਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਐਲੂਮੀਨੀਅਮ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਮੇਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਮਾਤਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਤੈਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਲੋਹੇ ਦੇ ਭਾਂਡੇ ਬੋਲਦੀਆਂ, ਤੇ ਪਰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਜੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਮਿੱਟੀ ਦੇ, ਚਾਹੇ ਪਿੱਤਲ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਸਾਡੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਸਾਂਝਾ ਪਰਿਵਾਰ ਸੀ ਸਾਡੇ ਵੀ ਪਿੱਤਲ ਦਾ ਚਾਹ ਵਾਲਾ ਟੋਪੀਆ ਸੀਗਾ। ਠੀਕ, ਚਲੋ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਆਮ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਨਾਲ ਜਸਵਾਨ ਭਾਂਡੇ ਸਾਫ ਕਰਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਪਿੱਤਲ ਦੇ ਭਾਂਡੇ ਫੇਰ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ, ਜੋ ਚਮਕਦੇ ਹੋਣ, ਚਿੱਟੇ ਹੋਣ, ਤੇ ਜੇ ਉਹ ਕਾਲੇ ਜਿਹੇ ਹੋ ਜਾਣ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਜੀ ਨਾ ਕਰੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹ ਬਣਾਉਣ ਜਾਂ ਚਾਹ ਪੀਣ ਨੂੰ ਵੀ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੇਅਰ ਬਹੁਤ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ,
क्योंकि इन्हों तो अज का स्टील के भांडे की भी केयर करनी बहुत औखी है। जे आप किचन के काम करते तो इन्हों की केयर भी बहुत जरूरी है। इन्हों साफ सुथरा रखो, जे आप सारा दिन विम साफ करते तो इन्होंने चाह के दाग नहीं लेंगे। भले ही तुम स्टील मूवर न साफ कर दे, स्टील मूवर न साफ कर दे उपर स्क्रैच पैदे है, स्क्रैच पै के बर्तन की जी अपनी कीमत है बहुत ज्यादा घट जाती। जड़ी अपनी वेल्डेड ही ला लो चाहे इनू लाइफ टाइम का जो समा घट जाता जो स्क्रैच पै जाते फिर आप भी वधिया लगता। स्क्रैच तो ये करछी मारन नाल भी पैदे वो हौली हौली भुरदी है, भुर के अपने खाने विच जाती है। इनू इस करके भी थोड़ा जिहा ये खरखड़ा हुंदा है, स्टील का बर्तन हुंदा जिहड़ा बहुत ज्यादा मुलायम हुंदा है, ये चीज विच भी फर्क है। तो तुसी कोशिश करो कि इन्हों बर्तना नू हौली हौली छड्ड के एक एक बर्तन बदलते जाओ कि तुसी आपदी जिहड़ी सेहत शरीर है उहनू तंदुरुस्त रख सकदे आ। बहुत सारिया चीजा जिहड़ियां अपने कि घरे ही अपनी रसोई दे विच ही है जिहड़ियां कि अपनी सेहत वास्ते नुकसान कर रही है, इन्हां नू कट्टो कट के होर लैके आओ। तुसी यकीन मन्नो कि जिहड़ा एलूमीनियम दा अजकल कोई भी बर्तन आ वह स्टील नालों सस्ता हो गया। पहला स्टील सस्ती सीगी, एलूमीनियम महंगी सीगी, ये अजकल 450-450 का कुकर आने लग गया जेडा कि घटो घट 1500-1600 का कुकर हो गया सी। बिच जे एक साल डेढ़ साल पहले इन्हें मैं कुकर नूं चेंज करन गई सी, मैनूं ए सी कि इहदे सारे हैंडल जिहड़े खराब हो गए ते आ निकल गया सी, इहदे करके डिग पैंदा सीगा। सिर्फ इहदा रेट कुकर दुकान वाले ने मैनूं पता की दस्सिया 115 रुपए, ते जिहड़ा मैं नवा लैण लगी सी उहदा 1900 रुपया रेट सीगा। फर्क ही रह गया सी, सिर्फ नवा सी फिर भी हाफ तो हैगा सी ना, पर इहदी कोई कीमत नहीं। लैंच भी सस्ता हो गया है ते हुण तां इन्होंने नवे भी 450-450 दे कर दिते आ। इह जिहड़ा 3.5 लीटर दा 1700 दा है, 1745 रुपए दा मैनूं CST कंटीन दे विचों आया, शायद ये बाहर इस तों भी महंगा होवे। 5 लीटर दा 2500 कुछ पैसिआं दा, पर खर्चा जरूर है, ज्यादातर कुकर का खर्चा ही है बाकी नहीं। ये 500 की आई है, बहुत खुली है, ए भी नहीं है घट्टो घट 5-6 जने मैंबर है जेडे उन्होंने वास्ते चंगी तरह सब्जी बन सकती है, साड़ी तो ये थोड़ी जी रह जाती है क्योंकि मैं आपके सामने एडी लैके आई सी, मेरे को इस तो बड़ी सीगी तो मैं ये कि मैं एडी लैनी है, पर जो मैं घर आके देखा बहुत बड़ी सी, 450 का आ जाता वधिया। इनू एक पैकिंग डब्बे भी दिखाएंगे, उहदा रेट हैगा 1350 ते, पर काफी नॉलेज वाला एक परिवार उथे बैठा सी दुकान ते, उन्होंने कैनेडा जेडे बर्तन सी लैके जाने, उन्होंने ये बर्तन ये टॉफियां ते जेड़ा पैकिंग वाला सी दोनों विच काफी अंतर देखा उन्होंने मिला के, पर कोई उन्होंने इहदे विच फर्क नहीं लगा। सिर्फ दुकान वाला भी बहुत वधिया दस दिंदा कि इहदा पैकिंग दा जेड़ा रेट है वही हाई किया, पैकिंग इन्नी सोहनी है वेख के तुसी लग पाओगे कि वाकई ये बर्तन ज्यादा महंगा वधिया लेना। जिवें कि इहदे कुकर दे विच भी सिर्फ एक कंपनी का टैग लग्या होया करके 1750 का हो गया, हो सकता है जे बिना किसी कंपनी का हुंदा ते भी सस्ता हुंदा, पर मैनूं बाजार विच 3.5 लीटर का यह मिलिया नहीं। तो मैं चाहती सी कि 5 लीटर दे की नहीं लेके आना कि असीं 3 दा जाने आ, ते इहदे विच इहदा सब्जी दा थल्ला जिहा लिपट जांदा सी, ज्यादा सब्जी भी नहीं खांदे, खुली थोड़ी थोड़ी खाने करके औखा लगता सी। बहुत वधिया इहदे नालों समा भी यह घट लैंदा, कई बार तो सब्जी बना के तड़का तुड़का ला के इधर आटा गुन्नी दा ही आ जदों के सब्जी तैयार हो जाती है, वो टाइम भी बहुत लैंदा। बाकी थानू दस ही नहीं कि उन्हूं घुल रहा अपने शरीर वास्ते नुकसान करदा, एकदम तो नहीं होना, पर हौली हौली मेरी वह भैन इन्हां नूं कढो, स्टील के बर्तन लो जेडे कि वधिया। मैं किसी कंपनी का नहीं गे रिलेटिड, जां मैं किसी कंपनी करके नहीं, सिर्फ थोड़ी सेहत वास्ते तुहानूं दस रही हां, क्योंकि अजकल तो डॉक्टर भी कहन लग गए स्टील के बर्तन वडो, एलूमीनियम के बर्तन जेडे वो तुसीं छड्ड दो, उन्हां नूं सारयां नूं किचन चो कढ के तुसीं स्टील के बर्तन की वरतों करो। ज्यादातर तो अजकल प्लास्टिक भी नुकसानदायक हो गई है, यह भी जे धुप्पे पई रही तो पिघलती है, आपां नूं नहीं पता लगता पर आप देखते नहीं इस चीज न, पर यह भी अपने वास्ते नुकसान आते, पर आप इन्ना तो नहीं एकदम छड़ सकते क्योंकि इनिया तो अपन जेबा भी वड़िया नहीं है, पर कोशिश हौली हौली साल के एक दो चीजा घरों कड़ के आप चेंज करेंगे तो अपने शरीर 10% हौली हौली 20-30 हौली हौली अपनी जी सेहत बिलकुल तंदुरुस्त हो जूगी। हाँ जिते सारे मैंबर की दवाई
2-3 हज़ार की आंदी है तो वे जो 1500 के आप बर्तन चेंज करते 1500 के अगली बार करती तो आप डॉक्टर वाले पैसे बचा सकेंगे तो अपना जो शरीर है तंदुरुस्त हो जाएगा तो जो काम आप उस तो भी ज्यादा कर लग जाएंगे तो अपना फायदा हो जाएगा। हाँ जे अपनी सेहत सही नहीं तो आप तो काम ही नहीं होंगे ना, शरीर तंदुरुस्त है तो जागा नहीं तो जग भी चंगा नहीं लगता, दुनिया भी फिर सोहनी लगती है जे कि आप सोहने तंदुरुस्त सही है। इस करके थोड़ा जा कोशिश करो तो जे थानू भी मेरी किसी भी गल गलती लगी चाहे कोई सही नहीं लगा चाहे थानू रोंग लगा तो प्लीज मैं माफी चाहनी है, पर मैनू ये थोड़ा जहा थोड़े नाल शेयर करना जरूरी लगा करके किया। तो जिहड़ी बर्तन साफ करने वाली गल है ये भी मेरे नाल बचपन में बीती सी तो मैं थानू तां शेयर कीती है कि पहला ए गलतियां हो जांदियां पर समय समय के नाल इन्हां नू सुधारना चाहिए। अज भी मैं बहुत सारिया किसान के आपके रिलेटड आ जिन्हें वेही है कि वह बर्तन साफ जरूर करते हैं तो पर पानी सारा बर्तन के उपरों उवें खड़ा रहिंदा क्योंकि उन्होंने जिन्हें जेकर आप कस के साफ नहीं करते तो उन्होंने पानी उवें खड़ा रहिंदा वधिया नहीं लगते, मैनू नहीं वधिया लगती तुहाडा तुहानू तुहाडे हिसाब नाल होगा क्या तुसीं समां बचत कीती है चाहे की किया। मैनू वो चीज नहीं, मैं कदे भी समय वाल वेख के नहीं चली कि मैं आह काम जिहड़ा कि 8 बजे नूं वेहली होना चाहे 9 बजे नूं वेहली होना चाहे अज ज्यादा टाइम हो गया चाहे अज दुपहरा आ गया मैं आह काम नहीं करना, जिन्ना काम मैं अज किया उन्ना ही डेली करना चाहे मैं किन्ने भी बिजी होवां किन्ना भी लेट हो जा चाहे सानूं किसे पासे जाना पै जाए जिहड़ा काम छड्डिया मैं आके करना है। सब तो मेन काम तां कि पूरी कोठी विच दो बार पोचा असीं लाउणा ही लाउणा, एक बार मैं कि नहीं कि मैं जे असी कि जाना तो मैं आके लाना क्योंकि जान दे टाइम ते लेट हो जाएगा तो फिर यही होंगे कि नहीं भी होनी, बाकी सारे तैयार होंगे उन्हें तो सारे गाह पा देंगे पर फिर भी वो मैं दोबारा लाना चाहे मैं कि गाला मिल जाए क्योंकि किसी टाइम इस घर में तरसते सीगे कच्चा सी थलों फर्श नहीं लगी सी ते मैं जरिया कपबोर्ड सलमारियां बनी होंगे कंधा विच उन्होंने सिरफा बनी होंगे जी उन्हां ते गिल्ला कपड़ा मार के उन्होंने सफाई कर दी सी नाले जिहड़ी मेरे अपने दिल की रीत सी कि मैं भी किसे कि पोचा लाऊंगी मेरा घर भी कदे पोचे आला होगा तो उत्थे वो रीझा बुरियां करदी सी हुण मैनू परमात्मा ने यह महल दिता मेरे वास्ते यह महल ही है शायद थोड़े वास्ते कुछ छोटा मोटा घर होवे क्योंकि किसी टाइम असीं इहनूं भी तरसदे सी ते फिर इहनूं मेरा अज साफ करन दा हक बनदा फर्ज बनदा मेरा शौक बनदा हुण परमात्मा ने मैनूं बिन मंगिया यह महल दिता ते मैं इहदा स्वीकार करना चाहिए इहदा माण करना जे अपना घर साफ सुथरा है जे आप घर मोह करते हैं तो यह घर अपन वार भी जरूर दिता कोई भी है घर नहीं कोई भी साधन आ जो साधन है उन्होंने अपने मावा पुतों बच्चों वाग रखा ना तो वह अपन वार जरूर देगा जे सिर्फ वो तो मतलब लैके वो तो कम कट के आप जो धुप्पे खड़ा धुप्पे खड़ा रह दिता छावी आता छावे चाहे उन्होंने ढके आने चाहे साफ नहीं किया जे 15 दिन का मिट्टी का लिबड़ा उमें चला के आप लै गए तो वह अपन कदम भी वार नहीं दिता हरेक चीज न अगर वधाउण वास्ते अपने घर की कामयाबी वास्ते उन्हूं साफ सुथरा रखना भी जरूरी है आपां भी आपदे शरीर नूं साफ सुथरा करन वास्ते रखण वास्ते कि अपना शरीर तंदुरुस्त साफ सुथरा रहे किसी तरह दे विच कोई स्मैल जां मुश्क ना आवे आपां भी गर्मी च घट्टो घट्ट 3 वार ते सर्दी च 1 वार तां नहाउणी है ते फिर अपने जिहड़े साधन आ जिन्हां दी आपां वरतों करदे हां जिन्हां दा करके अपने घर विच कमाई आउंदी उन्हां नूं भी साफ करना उन्ना ही जरूरी है। जे किते नहीं भी बंदिआं दा टाइम जिवें अजकल बहुत कस है उन्होंने झोना लाने करके तो मेरिया भैणा का फर्ज बनता कि साधना साफ सुथरा रखन ए नहीं के उन्होंने लिया के खड़ा तो गेट खेट उत्ते मिट्टी सड़ी हुई है तुम्हें कदम साफ नहीं किया उन्होंने पूरी केयर करो तुसी भी उन्नी कि उन्दिया हकदार है उन्नी कि मालक ने जिन्ने की अपने आदमी है दोहां की मेहनत न दोहां की प्यार सदका ही अपने घर सब कुछ होंगे इकला बंदा कुछ नहीं कर सकता ना इकली औरत घर वधा सकती है ना इकला मर्द वधा सकता है कि दोवां दा साथ होना जरूरी है इस करके रल मिल के घर नूं के कामयाबी करो जे दोवां विचों एक भी बंदा ओला रखदा है चाहे वह लख कही जाए कि साडे विच प्यार बहुत आ पर जिहड़ा बंदा पासे जाके गलती करदा चाहे लुको रखदा घर दे उस चीज बारे पता नहीं तो मैं नहीं मानती कि वह दोवां जीआं दा प्यार है चाहे दोवां जीआं दा वह वादा है जदों छोटी जी चीज का भी इस घर विच ओला है पति पत्नी का रिश्ता एक योजा कि जिसे किसी भी किस्म का ओला होना नहीं चाहिए इस ओले नको दूर रखो पर्दा नहीं होना चाहिए हरेक चीज का खुल हो चाहे थोड़ी कोई गलती है चाहे तुम चंगा काम किया
पर ओनू कोशिश करो कि ओनू उस तरह वधिया आपस विच कल्ली कल्ली चीज सांझी होनी चाहीदी है। एक वार जिन्ना भी सन नहीं थोड़े विच लुको वाला होना चाहिए तो फिर जिंदगी जीवन का एक मजा देखियो, मजा वखरा होगा, जिंदगी वखरी होगी, थोड़े घर की जो तरक्की वखरी होगी, दिन दुगुनी रात चौगुनी कमाई करो। हां जी वीडियो बहुत ज्यादा लंबी होगी, बहुत सारिया गल्लां होंगे जी, हो सके तो यह वीडियो के दो पार्ट होंगे क्योंकि मैं लगता 22 मिनट की हो चुकी है, 22 मिनट की इधरों देखने से भी अगले नैट बहुत खत्म हो जूगा, तो दो पार्ट करांगे, पूरी कोशिश करांगे। पर सपोर्ट करनी वो तो वह शेयर करना ता जो मेरी छोटिया बच्चिया से नवीं न्यू मैड है उन्होंने कुछ इन्हों बारे समझ सके, घर चंगी तरह संभालिया जाए। तो वीडियो लाइक तो कमेंट करके जरूर दसना। तो इस नाल मैं वीडियो का एंड कर लगी हाँ, मिलेंगे किसी नवी वीडियो के नाल, तब तक लई सति श्री अकाल। जाते जाते रिक्वेस्ट है कि जेकर मेरे चैनल से न्यू है तो मेरे चैनल में सबसक्राइब कर लो, क्योंकि मेरे चैनल से 25% लोग है जो सबसक्राइबर है, 75% लोग है जो अनसबसक्राइब ही वीडियो देखते हैं। तो प्लीज तुसी भी मेरे चैनल में सबसक्राइब कर लो, ये कोई भी थोड़ा खर्चा नहीं होंदा, सिर्फ एक मेरा हौसला ते मैं अगे वधन दा जिहड़ा तुसी राह दिखा रहे हैं, बहुत बहुत थोड़ा शुक्रिया, थैंक यू।